अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की हमारी रेसिपी है फ़िश पुलाव। बहुत ही मज़ेदार और सिंपल सी रेसिपी है। आई होप आप ट्राई करोगे। सो लेट्स स्टार्ट विद द इंग्रेडिएंट्स। चावल 1 किलो, फ़िश लिए आधा किलो, 2 प्याज, 3 टमाटर, 2 आलू, आधा कप ऑयल, 1 चम्मच लहसुन और अदरक का, लाल मिर्च 1½ टेबल स्पून, हल्दी आधा चम्मच, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 2 चम्मच नमक के, 1 चम्मच सफ़ेद ज़ीरा और धनिया, 7 हरी मिर्चें। और ये सारे हमारे मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। हांडी में हम ऑयल ऐड करेंगे और साथ में ही हम उसके अंदर प्याज ऐड करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसमें हम लहसुन डालेंगे। प्याज के साथ साथ लहसुन को भी हल्का सा हमने पका लेना है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे लाल मिर्च, हल्दी और अगेन इसको मिक्स करेंगे। अब थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद आलू ऐड करेंगे। आलू को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब हम अदरक ऐड करेंगे। अब हम टमाटर ऐड करेंगे। सफ़ेद ज़ीरा ऐड करेंगे और नमक 2 टेबल स्पून और साथ में धनिया पाउडर भी ऐड करेंगे। दस मिनट के लिए हम इसको ढककर रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। और अब हम इसके अंदर फ़िश के पीसेस ऐड करेंगे इस तरह। फ़िश को 8 मिनट के लिए कुक होने के लिए रख देंगे। अब हम ऐड करेंगे हरी मिर्चें, हरी मिर्चों के साथ साथ हम 2 कप पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर मिक्स करने का तरीका नोट कर लीजिएगा इस तरह, ताकि मछली जो है वो टूट ना जाए सालन में। ढककर हम 10 मिनट के लिए इसको कुक होने देंगे। बीच बीच में आपने चेक करते रहना है और इस तरह हिलाते रहना है। तेल काफ़ी ऊपर आ चुका है। अब हमने जो इसका पानी है वो थोड़ा रिड्यूस करना है। मज़ीद इसको ढककर रखा था हमने। पानी देखिए रिड्यूस हो चुका है और मटेरियल थिक हो चुका है। सो हमारी फ़िश जो है वो रेडी हो चुकी है। फ़िश को एक प्लेट में निकाल देंगे। जो बचा हुआ सालन है उसको हम पुलाव बनाने में यूज़ करेंगे। इसमें 4 ग्लास में पानी के ऐड कर रही हूँ। चावलों की जो क्वांटिटी है वो 1 किलो है और इसमें 4 ग्लास पानी ऐड करके बॉयल होने तक ढककर रख देंगे। अब हम चावलों को वॉश करेंगे
3 मरतबा। सालन का जो पानी था वो बॉयल होने तक हम इसको भिगो कर रखेंगे और फिर चावलों से पानी निकाल के ये देखें इसमें ऐड कर देंगे और लास्ट में चम्मच चलाएंगे ताकि ये चिपक ना जाए। फुल आंच पर ढककर रख देंगे 10 मिनट के लिए और चावलों को ऊपर नीचे करना है। चावल जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हैं, बस दम देना रह गया है। धनिया ऐड किया है मैंने। मज़ीद इसको 20 मिनट के लिए दम पर हल्की आंच पर रख देंगे। पुलाव हमारा रेडी हो चुका है। आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।